मैं 25 साल का हूं और मुझे अक्सर समझ ही नहीं आता था लोग क्या बोल रहे हैं। ऑफिस में जब सब हंसते थे मैं भी स्माइल कर देता था, बस ताकि अलग ना लगूं। सब्जी लेते वक्त 20 या 30 मैं सिर्फ गैस करता था और ऑकवर्ड हो जाता था। फिर एक दिन मैंने प्रोफेशनल हियरिंग केयर के लिए सॉफ्ट हेयर विजिट करने का डिसीजन लिया। टेस्ट सिंपल था और हियरिंग एड पहनते ही लगा जैसे लाइफ वापस सुन रहा हूं। आज आवाजें क्लियर हैं और हंसी अब सच में सुनाई देती है। थैंक यू सॉफ्ट।